ये आज डेलटेक का स्पीकर रिपेयर होने आया है, इसकी प्रॉब्लम बताते हैं। ये ऑन का रखा है पर इसमें ये इसका वॉल्यूम कंट्रोलर है, ना कोई इसमें साउंड है। ना कोई आवाज़ है इसमें, ऑन है लेकिन कोई नो पावर में है। इसको देखो खोल रखा है हमने ऑलरेडी था, इसे कंट्रोलर लगा रखा है और ये इसके स्पीकर हैं कितने अच्छे क्वालिटी के। देन ये इसकी सप्लाई है, ये जला हुआ है, ये इसका जला हुआ है। इसको रिपेयर करेंगे, उसके बाद आपको ये चालू करके दिखाएंगे। अच्छी क्वालिटी का बना रखा है।